निकाल लें और निकाल कर दोस्तों, प्रिय मित्रों, आयुर्वेदिक दवाई इस बम्बूल का झाड़ है। इस बम्बूल के झाड़ से जिसका दमा, श्वासा, सूखी खांसी, इसके जो छाल है, ये छाल को ये छाल को निकाल लें और निकालकर इसको सुखो दें। सुखोए के बाद इसमें दालचीनी मिलाना है, इसमें मिलाना है काली मिर्च मिलाना है और लौंग भी मिलाना है और मिलाकर इसको पूरा पाउडर बना लें। पाउडर बनाकर जिसको दमा है, श्वासा है, सूखी खांसी है या उसको सरद गरम का सर्दी भी है, इसकी पाउडर इसमें दालचीनी और काली मिर्च, लौंग, ये सब को पीसकर एक में मिला दें। एक में मिलाकर या कोई चाय पी रहे हैं उसमें डाल दें, डालकर पिए, या कोई सब्जी है, दाल खा रहे हैं, दाल में 1 चम्मच डाल दें, डालकर फिर उस सब्जी को खाएं, दाल को खाएं। जिसना तुम्हारा दमा है, श्वासा है, एलर्जी है, सूखी खांसी है और सर्दी भी है, ये इसके खाने से और इसके पीने से ये साफ ठीक हो जाता है। जड़ सहित कभी इनको भी बाद परेशान कभी नहीं आएगा इसके खाने पीने से। बाबा जी, इस पेड़ का नाम बता देंगे? इस बम्बूल का झाड़ है। ये बम्बूल का झाड़ है। या अपना सेम के छाली निकाल लें, निकाल कर उसको सुखा दें, उसके पाउडर बना दें, उसमें दालचीनी पीस दें और लौंग और काली मिर्च भी उसमें डाल दें और डालकर सबको एक में मिलाकर उसको खाना है। या 1 चम्मच ऐसे सूखा खा लें, वो भी अच्छा है, या दाल में खा लें, वो भी अच्छा है, या चाहिए चाय में पी लें तो भी अच्छा है। जिसमें खा लें, अपने श्वास और दमा से मुक्त होकर सही जीवन व्यतीत अपना करेंगे। तो आशा करते हैं दोस्तों आप लोगों को इस उपाय को कर से आपकी जैसी भी सूखी खांसी है, बात की समस्या है, वो खत्म हो जाएगी। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए आप सभी इस चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बाबा जी के द्वारा देशी, आयुर्वेदिक और प्रकृति से जुड़ा हुआ अचूक उपाय आप लोगों के लिए लेकर आ रहे हैं। तो आप सभी ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि सभी को इस उपाय से लाभ हो। हम मिलेंगे अगली बार एक नई खास वीडियो के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।